टॉप 3 स्नीजिंग फैक्ट्स आपको ज़रूर जानना चाहिए। नंबर 1, दोस्तों आप जब भी छींकते हो आपका दिल कुछ मिली सेकेंड्स के लिए रुक जाता है। वैसे डरने की बात नहीं है, ये तो बस एक बॉडी का फंक्शन है। नंबर 2, अगर आपको कभी भी छींक आए तो बिल्कुल भी मत रोकना। अगर आप इसे रोकने की कोशिश करोगे तो आपका गले या फिर आपके दिमाग की नस फट सकती है, जिससे आपकी मृत्यु होने के चांसेस है। तो ध्यान रखें, इस चीज़ से बचें। नंबर 3, दोस्तों आप जब भी छींकते हो तो आहिस्ते से छींकना, क्योंकि अगर आप ज़ोर से छींकोगे आपकी रिब यानी आपके फसली फ्रैक्चर हो सकती है। दोस्तों ऐसे ही अमेजिंग जानकारी के लिए हमारे चैनल BZ फैक्ट को ज़रूर सब्सक्राइब करना।